ये है इश्कबाज पक्षी वेस्टर्न पैरोटिया। जनाब अपनी वाली को इम्प्रेस करने के लिए क्या क्या नहीं करते। इनकी दुनिया में फीमेल्स 20-25 मेल्स को रिजेक्ट करने के बाद ही अपना पार्टनर चुनती है। इसीलिए ये पहले अपने एरिया की प्रॉपर सफाई करता है ताकि कहीं गंदगी देखकर मैडम मुंह ना मोड़ ले। उसके बाद अपनी सबसे तेज आवाज में फीमेल को बुलाता है। जैसे ही फीमेल आती है ये अपने सिर को हल्के से झुकाकर एक जेंटलमैन वाली सलामी देते हैं और फिर अपना डांस परफॉर्मेंस शुरू करते हैं। ऊपर बैठी मैडम जी पूरे ध्यान से मेल बर्ड की अपीयरेंस परफॉर्मेंस, लुक्स, डांस स्किल्स, वोकल मिमिक्री और सफाई का पूरा स्कैन करती हैं। अगर सब कुछ परफेक्ट हुआ तभी जनाब को हाँ मिलती है।